अगर आपको लगता है कि गाय प्योर वेजिटेरियन होती है तो आप गलत हो, क्योंकि ये गाय एक सांप को मैगी की तरह खा रही है, ये हिरण एक चिड़िया का स्वाद ले रहा है और ये बकरी मछलियों का। तो ऐसा क्या हो गया इन हार्बीवोरस को जो ये मांसाहारी बन गए? दरअसल जब कभी इन जानवरों को लगता है कि घास फूस खाने से काम नहीं चलेगा तो वो न्यूट्रिएंट्स की खातिर थोड़ा बहुत मांस खाना शुरू कर देते हैं, क्योंकि नॉन वेज खाने से प्रोटीन, कैल्शियम वगैरह सब मिलता है। और कभी कभी जब हार्बीवोरस को जोरदार भूख लगी होती है और खाने को वेज नहीं होता तो ऐसे में वो नॉन वेज भी खा लेते हैं।